स्वागत है जी आप सभी का हमारी नई वीडियो में। और ये यूट्यूबर्स आप सारे हरे जी, देखो हम आपके नाम की विसल लेकर आई है टर्बो। आजा भाई, देखो ये लाई जी हम सारे नाम की यूट्यूब उस वक्त मंगाई फ्लिपकार्ट पर था 350 रुपये की। तो देखते हैं आज क्या रिस्पॉन्स है इसका। वो धरा भाई बुलेट वहाँ की तरह जो टाइम लैप्स वाली वीडियो बना लो। देखो चालू करके ना देखो, ये बिल है इसका, ये वेटर वो सब। देखो देखते हैं क्या रिस्पॉन्स है आज इसका, चला के देखें हम। इसे तो यही करते हैं, ये लिया बंद कर लो लग उसे खोल ले, उसके उसमें लगा ला सलेंसर में वो टूल में थे। चाबी यार फिलहाल ले लिया भाई, देखते हैं। वैसे मैं बंद कर दिया वीडियो। हाँ ठीक है, मेरा फोन दे। देखो भाई बंदे बहुत है रे, मेरा फोन दे भाई। ऊपर ही डब लगाता यूट्यूबर साहब फोन दे। हट जा तू जनता यूट्यूबर साहब पर तो नहीं चल देखा नहीं सीध मगर सेंटर में ला रही है तो पकड़ यार, तुम सुनना था लगा यार, पकड़ ले यार। देखता ऊपर तक बजेगा कि नीचे तक बजेगा भाई, बदल देंगे हटके से। लन्नू बना दे ये वीडियो, जी कर बना पकड़ी से ला मैं लिया लगे कितना अलग होती नहीं, ये भी नीचे करा नीचे करा नीचे लगेगी बस, नीचे डब लगा। ये पकड़ी थोड़ा सा बैंड हो रहा जी। मैं ये दिखते ही आई इसके नाम की चाबी सी पैर धरता तो सोफा पैर धर रख रहा है, इतनी अकल है टायर चप्पल के हट के चढ़ जाते चाहिए। ज्यादा नहीं बोल रहा देखा कुछ। लो भाई देखते हैं यूट्यूबर होगा बे टर्बो विसल यहां भीतर लगा शुरू पहले पूरा है। हां भीतर लगा दे उसमें गिर दी मैं भाई। हमारा मिस्त्री थोड़ा सड़वा है, और दूर तो है भाई, गंगोत है 3 घंटे होले चल रहा है। रोल रन था मिल का आया था थोड़ी देर पहले ही, वो आया था भाई तेल लेने। दूर हो यार दिखा बस बस अभी नंदी कदरी गिड़ना तो यही करी से सेट। देखते हैं भाई जा कशू बस कर चीना बतन कर सीजन ज्यादा है। चोट मार के काट दिया। देखो भाई लग चुकी है फार्म ट्रैक 50,000 वाली फीलिंग 350 रुपये में मिल जाएगी। आप भी कर सकते हैं गियर काटा भाई। देखते हैं क्या रिस्पॉन्स रहेगा इसका। टी बंद हुई तीसरी तेल की मुझे झटका मैं दिखा भैया। टर्बो बना दी भाई, देख कम नहीं टर्बो भी सब लगा दी। देखो सीटी बज रही है इसमें, फीलिंग टर्बो वाली है 50,000 की फीलिंग 350 रुपये। यूट्यूबर देख लो। अरनू क्या भाई तेल सपट करता, देख को तारा टंकी भी दिखाऊंगी इसकी खोल के। 1 मिनट रुको बस। ये रहा भाई तेल, देखो ऊपर ही है ये देखो। और तो टंकी फुल करवाई दीजिए कीड़ता है यू क्या भाई। अब तेल सपट गया उसका ट्रैक्टर का, टी बंद कर रखी थी इसलिए रात पैर खड़ा था यहीं था, बारिश आ गई थी। तो देख लो तरते इस पर एक चक्कर भी दिखाऊंगा लायक है। लो भाई बैठ लंबा घुमाएगा सामान टहल लिया वो डिब्बा से टहलो टहल लिया गत्ता लिया इसका चेक करवा दो।
सारा जुगाड़ फिट। बैठ नाजवंश थोड़ा बैठ है इसे डिब्बे ऊपर। तो वही भी सुन दादा फिट करने की बैठ रही बैठ अभी। मैं काम करता है के वो होता भाई सड़क पे दिखाऊंगा सारा चला उठ के दिया टर्बो विसल ट्रैक 45 अच्छा बड़े मासी और दिखाऊंगा देख लो भाई।